लोगों को दिक्कत है कि मैं अपनी गाड़ी सारा दिन कैसे चला ले रहा हूँ, मेरे पास इसमें डालने के लिए जो तेल है उसका पैसा कहाँ से आ रहा है। तो भाई मैं एक बात तुमको साफ साफ बता दूं, गाड़ी में तेल डालने के पैसे उनके पास नहीं होते जिनको गाड़ी दहेज में मिली होती है। और रही बात मेरी, तो भाई जो बंदा अपने पैसों से गाड़ी खरीद सकता है तो वो उसमें तेल भी डाल सकता है। किसी दे दिल नाल खेडने दा शौक नहीं, एक बारी दिल दे के देखिया है बहुत नहीं बहुत।